ये पड़ी हुई भाई साहब, क्या व्यूज क्या है इसका, देखिए चलो भाई साहब क्या अभी तो ये क्या व्यू है यार, देखो ये जंगल के इस एरिया में हम पहली बार आए। ये तो मुर्गे होते हैं, मुर्गे मुगरे होते हैं, मुगरे जंगली मुगरे, जंगली मुगरे होते हैं। ये तो रोड क्या प्लेस है आगे नहीं गए थे, ये आगे वाला मोड़ है, वहाँ से आगे नहीं गए थे हम। टाइगर मिलता है भाई इस एरिया में। एक बार हम रात को 3 बजे यहाँ से गए थे, 3 बजे से हम कार गए थे, हमें वो पीछे वाले मोड़ में